To record or are you okay? Yeah, thanks. You're muted, but thanks. Okay, I joined slightly late. That's why I started recording. Okay, yeah. Okay, so I was just asking the participants, what are your expectations from this particular session? Because we have broken the sciences also into physics, chemistry in one room and biology in another. So we would like to first begin with your expectations, and I would like then quickly go through the things so that we can have more time for the demo. So can we have the participants responding quickly, please? Yes, sir. Good afternoon, ma'am. Yes. I am Vijaya Prabhu from Goa. I teach basically chemistry, and most of it is organic chemistry. So it would be from my subject. Okay, thank God. So ma'am, I just want to, I have a little expectation that I need to do some mechanisms and all that using these tools, whether I will be able to using your tools. Okay. Basically, I want to make it more easier than what that, it is. Right? All organic chemists want that. Yes. Yes, yes. Thanks, ma'am. Good afternoon, ma'am. Yeah. This is Dr. Neeta from Goa. Yeah. Yeah. Ma'am, in fact, I teach science. So I just wanted to know, during practicals, in this pandemic situation, we are not able to call students in the school. So can we have some tools wherein... can they get some hand-on experience, like knowing the different apparatus or performing some experiment? Yes, definitely. So that's what we are going to do today. So what we are going to do is, we are going to have four things in today's session, out of which the first one is going to be exactly what you both have said. Anybody who wants to talk, agar kisi ko bhi kabhi bhi kuch bhi puchna hai, to aap apne aap ko unmute kijiye aur seedhe question puchiye. Aapko bilkul rukne ki zarurat nahi hai. I can speak English, Marathi, Gujarati, Hindi, Konkani also. I can understand, I can speak Bangla. I mean, I can understand Bangla. So any language, but please feel free to speak up. Okay. तो यूसेज प्रिंसिपल्स, पहले तो हम ये देखेंगे कि अच्छा, मैं बाइलिंगुअल में बात करूंगी, इज हिंदी एंड इंग्लिश फाइन और इज इट लाइक, बिकॉज वी हैव मोस्ट पीपल फ्रॉम गोवा एंड महाराष्ट्र, आई कैन सी, डू यू वांट मी टू टॉक इन बिटवीन इन मराठी, देन जस्ट लेट मी नो. ठीक है. सो यूसेज प्रिंसिपल्स मतलब हम जितने भी AR, VR, simulations, lab experiments, हम जो भी यूज करें तो कैसे यूज करना है, क्योंकि अभी जैसे डॉक्टर नीता ने कहा था कि अगर हम बच्चों को डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाएंगे तो फिर से वो पैसिव लर्नर्स रहेंगे. और साइंस का मजा तब है, एक्चुअल में साइंस तभी किया जाता है जब हम करें. और पैंडमिक में तो लोगों को ये लग रहा है कि कहाँ गया वो साइंस, कहाँ गई वो लैब. कितनी ही बार अगर हम सिम्युलेशन दिखाते भी हैं तो भी क्या बच्चे एक्चुअल में प्रैक्टिकल कर रहे हैं या खेल रहे हैं. So these are certain things that we are going to discuss. इसके लिए जो first part है वो है usage का principles. उसके बाद में हम सीधे जाएंगे demonstrations and websites और applications के demonstrations पे, जो कि मतलब मैं समझती हूँ कि वही तुम आप लोगों के expectations हैं. और जो third and fourth है, that is tips and question answers, मैंने सीधा सीधा लिखा हुआ है कि session होगा, मतलब इसको किस तरह से यूज किया जाए, क्या यूज किया जाए, कब बेटर होता है, जो मैंने खुद ने ट्राई आउट किए हैं बेस्ट प्रैक्टिसेस, जो मुझे पता है दूसरे टीचर्स ने ट्राई आउट किए हैं, वो सारे हम इसी दौरान करते जाएंगे, डिस्कशन करते जाएंगे. सो प्लीज फील फ्री टू आस्क क्वेश्चंस, टू रेज क्वेश्चंस, बिकॉज दैट इज हाउ वी डू साइंस. साइंस पैसिविटी से कभी भी नहीं होता, साइंस सिर्फ क्वेश्चनिंग से होता है, साइंस सिर्फ क्यूरियोसिटी से होता है. तो अगर हम अपने बच्चों से क्यूरियोसिटी और मतलब प्रैक्टिस और क्वेश्चंस की अपेक्षा करते हैं, तो शायद मेरे साइंस के टीचर्स के पास से मैं भी यही अपेक्षा करती हूँ कि साइंस के टीचर्स को भी वैलिड क्वेश्चंस होंगे कि हाउ डू आई डू दिस इन द स्कूल सो दैट माय स्टूडेंट्स विल बेनिफिट. अगर ये ठीक है तो आगे बढ़ते हैं. सो सबसे पहले तो ये होगा कि इसको यूज किस तरह से किया जाए, पहले बताएं, पहले ही लिंक दे दें.
या पहले सारा एक्सप्लेन करें फिर लिंक दे दें, क्या करें? ओके okay? या लिंक दे ही नहीं और सिर्फ हम ही बताते जाएं, क्या लगता है आप लोगों को कि क्या करना ठीक रहेगा? सो माय क्वेश्चंस, क्या पहले तो आपने कभी कोई भी ऑनलाइन लैब यूज की है? क्या आपने कभी भी कुछ भी ऑगमेंटेड रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी यूज की है? अगर की है तो आपके एक्सपीरियंसेस और आपके रिफ्लेक्शंस दोनों शेयर कीजिए। हम उससे गैप को आइडेंटिफाई करेंगे ताकि हम इस सेशन का पूरी तरह से फायदा उठा सकें, सो दैट इट कैन बिकम बेनिफिशियल। सो हैव यू ऑल यूज्ड? अच्छा, अगर यूज नहीं किया है तो शर्माने की कोई बात नहीं है, हम कह सकते हैं कि हमने यूज नहीं किया, दैट विल सेव अस सम टाइम और हम ज्यादा टाइम ऑनलाइन लैब्स पे डाल सकते हैं। सो माई क्वेश्चन एंड वेटिंग फॉर योर आंसर्स। आप अनम्यूट करके भी बोल सकते हैं इंस्टेड ऑफ चैट। नो मैम, आपने यूज नहीं किया? नहीं नहीं, आई ट्राइड बट आई कुडंट डू इट। ओके, व्हाट हैव यू ट्राइड, व्हिच वन डू यू रिमेम्बर? ऑनलाइन जाके आई वाज ट्राइंग टू गो फॉर ऑगमेंटेड रियलिटी, लेकिन वो कैसे होता है आई कुडंट गेट थ्रू इट। जो वीडियोस दिखाते उसके माध्यम से आई वाज ट्राइंग। ओके ओके, बाकी और कोई है जिसने ट्राई किया है? गुड आफ्टरनून, आई एम योगी फ्रॉम छत्तीसगढ़। जी जी, मैं फिजिक्स पढ़ाता हूं मैडम जी, और मैंने ओ लैब, अमृता लैब और फेट सिमुलेशन, इनका यूजेस मैंने प्रैक्टिकल करने और कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए क्लास में किया है। तो पहले मैं उसको एक्सप्लेन करता हूं, देन उनको हैंड्स ऑन के लिए बोलता हूं। तो आप जब हैंड्स ऑन देते हैं तो आप आपके स्टूडेंट्स के साथ में होते हैं हमेशा? हाँ, मैं साथ में ही रहता हूँ। तो आपको कैसे पता चलता है कि स्टूडेंट्स परफॉर्म कर रहे हैं कि नहीं, क्योंकि वो तो अपने एंड पर परफॉर्म कर रहे होते हैं? नहीं, जैसे मेरे यहाँ लैब में 20 मॉनिटर्स हैं और वो लेन के थ्रू एक साथ जुड़े हुए हैं, तो जो 20 मॉनिटर्स में 20 बच्चे एक साथ काम करते हैं तो वो दिख जाते हैं, और मैं मॉनिटर करता हूँ कि किसी को कोई दिक्कत आ रही हो तो मैं खुद जाके बताऊँ। आप थोड़े लकी किस्म की कैटेगरी में हैं दो तरफ से, क्योंकि पहली बात तो ये है कि आपके बच्चे आपके स्कूल में आ रहे हैं। अगर आप मेरे स्टेट में होते तो अभी भी हमारे बच्चे हमारे स्कूल में नहीं आ रहे हैं और शायद से गोवा में भी नहीं आ रहे हैं। हाँ, अभी बंद हो गया वापस, बट अनफॉर्चुनेटली फिर से ये अभी पिछले फ्राइडे से बंद हो गया मैडम, लॉकडाउन लग गया। जी जी, नहीं हमारा तो अभी अनलॉक हुआ ही नहीं। अच्छा अच्छा, हमारे अगस्त से हुआ था। जी जी, अगस्त से लेके अभी तक चल रहा था स्कूल, बट अनफॉर्चुनेटली लास्ट फ्राइडे से लॉकडाउन चले गया। ठीक है ठीक है, लेकिन बच्चे बीच में आ रहे थे। दूसरी बात तो ये है कि अगर लैन है आपके पास, अब हम रिमोट में हैं, दोबारा से हम रिमोट मैनेज कर रहे हैं, तो इसके लिए अब हमें क्या करना होगा, यही वो एक्चुअल गैप है जो कि अब हम क्या करेंगे, या एक्चुअल में हम लोग तो हमारे स्टेट में हम लास्ट ईयर से ही ये कर रहे हैं कि हमें बच्चों को दे देना पड़ता है लिंक ताकि वो अपने एंड पे यूज करें उसको, क्योंकि पास उतना इंटरनेट और सबके पास उतना डिवाइस भी नहीं होते हैं। एक घर में हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि चार लोग हैं तो चार डिवाइस, बड़ी समस्या है। तो हाँ, तो फिर उनको अपने टाइम के हिसाब से उस लैब एक्टिविटी को परफॉर्म करना है, लेकिन दोबारा जब क्लास होगी तो हमें उसको डिस्कस करना है। तो कई बार ये हो रहा है कि बच्चे एग्जैक्टली करते हैं कि नहीं करते हैं। अच्छा, साइंस कंक्लूजन्स वो खेल ना रह जाए, सो दैट इज व्हाट वी आर एक्चुअली ट्राइंग टू एड्रेस हियर। डज एनीबडी वांट वन मोर रिएक्शन वी कैन टेक? वी हैव हैड वन फ्रॉम छत्तीसगढ़, वन फ्रॉम गोवा, आई थिंक महाराष्ट्र से भी तो होंगे लोग यहाँ पे। Excuse me, so, ma'am. What to? Yes, yes. Yes, yes. There is a notification that we have to leave breakout room and otherwise it will close within few seconds. I think there is some problem. Have you got any such message? Yes, it popped and I shut it off because it shouldn't actually matter, isn't it, Nidhi? I'll do one thing. I'll confirm from Miss Monica. Yeah, yeah. Till then I'll continue. Okay? Yes. Okay.
So anybody else, I'll not now wait because since there is again like session band ho raha hai, kya ho raha hai? So let's go ahead. So हमारे gaps और experiences क्या हैं जो आप लोगों ने कहा वो ये कि आप चाहते भी हैं, आपकी expectation भी ये है कि आपको ऐसे चीजें करनी है जिससे कि बच्चों की understanding easy हो जाए. Wait for Nidhi to start the recording again and then I'll again start the screen share. Yes, I got to know that it somebody by mistake clicked on a yeah. on an icon because of which that happened. Doesn't matter. Okay. I started recording again. Okay. So, like we said just now, कि क्योंकि बच्चे अपने अपने pacing से भी कर सकते हैं और मतलब अब वो जरूरी भी हो गया है तो self pacing भी चाहिए. और साइंस का मजा तो तब है जब हम एक ही चीज को बार बार करते हैं, जैसे लाइक पायलट टेस्ट, पायलट रीडिंग लिया, फिर उसके बाद में उसको दोबारा से किया. सो इट हैज टू बी रिपीटेटिव आल्सो, बट एट द सेम टाइम इट शुड नॉट बिकम मोनोटोनस. इट शुड बी इंटरेस्टिंग एंड दैट्स व्हाट लाइक इट शुडंट बिकम मोनोटोनस. बट क्या हो जाता है, जैसे अभी स्टार्टिंग में मेरे ख्याल से एक मैम ने कहा था कि मुझे कुछ ऐसा चाहिए जिससे कि मैं बता सकूं कि टेस्ट ट्यूब क्या होता है, ब्यूरेट क्या होता है. तो दिखता तो है लेकिन फिर भी वो काफी हद तक एब्स्ट्रैक्ट है. जब स्पेशली अगर हम स्कूल के बच्चों की बात करें या इवन 11 12 के बच्चों की बात करें, किसका माइक शायद से ऑन है. सो इफ पीपल कैन एंश्योर दैट द माइक्स आर ऑफ देन एवरीबॉडी एल्स वुड बी एबल टू हियर बेटर. ओके तो जब स्कूल के बच्चों की बात करते हैं सेवेंथ या एट्थ स्टैंडर्ड में या इवन इलेवेंथ या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में जब हम केमिस्ट्री पढ़ा रहे होते हैं या जब हम फिजिक्स पढ़ा रहे होते हैं, तो फिजिक्स में अगर मैंने ये बताया कि एयर रेजिस्टेंस और वो फेदर कैसे नीचे आता है, माई गॉड दैट्स क्वाइट एब्स्ट्रैक्ट. एट द सेम टाइम क्वांटम इज अगेन वेरी एब्स्ट्रैक्ट. एट द सेम टाइम वेन वी टॉक अबाउट केमिस्ट्री, द डी एफ ऑर्बिटल्स गोइंग अराउंड इन ऑल द डायरेक्शंस बट लाइक अ क्लाउड इज अगेन वेरी वेरी एब्स्ट्रैक्ट. तो हम जो पढ़ चुके हैं वो सब्जेक्ट और शायद से हमको टेक्स्ट बुक से पढ़ाने की इतनी आदत है वो ईजी हो जाता है, लेकिन रिमोट में वो काफी हद तक डिफिकल्ट है. और एट द सेम टाइम हमारे सिम्यूलेशन जो है उसको करेक्ट सिम्यूलेशन, करेक्ट एक्सपेरिमेंट को चूज करना भी जरूरी है, अदरवाइज देयर विल बी मोर मिसकंसेप्शन देन कंसेप्ट क्लैरिटी. जो हम सब हमेशा बोलते हैं कि प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस ही नहीं है, मुझे पता चल गया कि ब्यूरेट को ऐसे ऐसे क्लिक से होता है, लेकिन क्या क्लिक से होता है? नहीं होता ना. वो ब्यूरेट को तो एक्चुअल में लेफ्ट हैंड से पिंच करना पड़ता है. जब हम पेंडुलम मेजरमेंट कर रहे होते हैं SHM के लिए फिजिक्स में, तो हमें एक्चुअल में वो मेजर करना होता है थ्रू द ट्रैवलिंग माइक्रोस्कोप एंड ऑल दैट. वो कहाँ होगा यहाँ पे? यहाँ पे तो बहुत आसान लगता है, स्किल्स नहीं बिल्डअप हो रहे. एंड ऑफकोर्स अगर किसी बच्चे ने सिमुलेशन में 1000 डिग्री सेल्सियस पे, 1000 डिग्री सेंटीग्रेड पे अगर टेम्परेचर रख भी दिया तो कुछ नहीं होता, लेकिन अगर ऐसा उसने उधर किया तो रियलिटी में, तो रियल रियल लैब और सिम्युलेटेड लैब की रिस्क उसका हम क्या कर रहे हैं एट साइंस टीचर्स? सिर्फ लैमेंट करके तो कुछ नहीं होगा. दैट इज वेयर वी कम, दैट इज वेयर द टीचर कम्स. So the first thing, what the alternative academic calendar that has been put up on the NCERT website right since April 2020. जी हाँ, April 2020 से NCERT की website पर alternative academic calendar है. हर standard के लिए, हर subject के लिए है. Start हुआ था तब शायद से दो दो हफ्ते का चल रहा था, फिर 4 weeks, फिर 8 weeks, and now it is like there. तो अगर हम उस अल्टरनेटिव एकेडमिक कैलेंडर को फॉलो करते हैं तो बहुत क्लियरली वीडियो रिसोर्सेज भी दिए हैं और सजेस्टेड होम एक्सपेरिमेंट्स भी दिए हैं. अब जब हम ये होम एक्सपेरिमेंट्स की बात कर रहे हैं तो आई विल जस्ट गिव यू वन ऑफ द बेस्ट प्रैक्टिसेस दैट आई ट्राइड आउट विद अ ग्रुप ऑफ टीचर्स. स्कूल टीचर्स थे कर्नाटका स्टेट के और मैं उनका इसी तरह से एक सेशन ले रही थी और सेशन था स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी पढ़ाना था फिजिक्स. तो हम लोग ने ऐसे चिट्स निकाले थे और टीचर्स को चिट्स मतलब फिजिकल क्लास नहीं थी ऑब्वियसली, तो पावर पॉइंट के ऊपर ऐसे छोटे छोटे चिट्स रखे थे. अगर वो कोई कलर चूज करते मैं क्लिक करती वो टर्न हो जाता एंड देन दैट टॉपिक इज कमिंग अप. ठीक है, तो टॉपिक था स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी. तो अब टीचर्स ने बोला कि मैंने बोला चलो DIY डू इट योरसेल्फ, घर पर करने वाले एक्सपेरिमेंट्स बताइए आप. और वो था 2020, मतलब हम सिर्फ शायद सिर्फ
फर्स्ट अनलॉक जस्ट शुरू हो रहा था शायद से, आई एम नॉट इवन दैट श्योर, अगस्त सितंबर 2020 की बात है। तो टीचर्स ने बोला कि वही जो अपने स्टैंडर्ड चीजें होती हैं, यू नो, कोम्ब का एक्सपेरिमेंट बाल पे करना एंड ऑल दैट। मैंने बोला नहीं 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 कर सकते आप, क्यों? क्योंकि आप पेपर के बिट्स बनाएंगे, कचरा होगा, और हमें वेस्ट को रिड्यूस करना है, क्योंकि हमारे जो वर्कर्स हैं वो ऑलरेडी क्लीनिंग अप में बहुत ज़्यादा बिजी हैं, हमें वेस्ट जनरेट नहीं करना है, तो ये एक्सपेरिमेंट नहीं चलेगा। सो देन दे हैड टू थिंक कि अच्छा और क्या करें। देन दे थॉट कि हमेशा के जैसे बलून ले आएंगे। मैंने बोला लॉकडाउन है, कहाँ से बलून लाओगे, सब बच्चों के पास थोड़ी बलून होगा, तो फिर क्या करोगे? अच्छा नॉर्थ भी नहीं है, दिस वॉज कर्नाटका स्टेट की, मतलब ठंड में नाइलॉन के ऊपर अगर हम बहुत पिटाई करते हैं, अगर नाइलॉन की चेयर पर, जैसे अभी के सीजन में अगर ये वाली चेयर है प्लास्टिक की और मैंने उसको पीछे से बहुत जोर जोर से अगर हिट किया है टर्किश टॉवल से बहुत बार, तो ये इलेक्ट्रोस्टैटिकली चार्ज हो जाता है, और अगर फिर मैं उस पर हाथ भी अगर रखने जाऊँ तो भी मुझे झटका लगेगा। बट दैट वॉज लाइक ऑगस्ट सेप्टेम्बर, and that was the state of Karnataka which doesn't experience that much of cold. हमको भी मतलब जितने participants यहाँ पर हैं महाराष्ट्र गोवा के, इतनी भी ठंड नहीं होती, तो फिर क्या कर सकते हैं? So then teachers had to actually come up with कि हाँ जो stream of water होता है, जैसे हम tap water को इतना पतली धार start करके रखें और फिर comb से उसको मतलब electrostatically charge करके उसके नजदीक लाएंगे, तो that deviation will be visible. So this type of experiments you will have to contextualize for whatever suits what suits your geography, suits the background of your students, suits whatever is happening around. तो आपको ऐसे छोटे छोटे DIY do it yourself के experiments आप लोगों को devise करने होंगे, and यकीन मानिए उसी में बहुत मजा है, क्योंकि आपको एक hint दिया है alternative academic calendar में, उसके हिसाब से अगर हम बहुत अच्छे अच्छे एक्सपेरिमेंट्स छोटे छोटे जो कभी भी किए जा सकते हैं वो अगर करते हैं तो बहुत ही बहुत मज़ेदार होता है। जैसे और एक जस्ट एक बेस्ट प्रैक्टिस मैं बताती हूँ ऐसी, दैट देयर वाज दिस एक्सपेरिमेंट कि एयर ऑक्यूपाइज वॉल्यूम एंड हैज गॉट मास, स्टैंडर्डली टेक्स्ट बुक्स में है, बलून लो ये लो वो लो। Again, it was lockdown and it still is, and I will tell all the teachers कि नहीं हमें ऐसा कुछ भी नहीं लाना, तो क्या कर सकते हैं? I got a very nice response from one teacher कि इतना सब करने की जरूरत नहीं है, एक बाल्टी भर पानी जो अपने normal bathroom में होता है उसमें अगर हम कोई भी बर्तन कोई भी tumbler अगर हम dip करते हैं, अगर सीधा सीधा dip करते हैं तो वो ऊपर आएगा, because there is no space for the air inside to come out, and then if you tilt it, that itself is actually the explanation of air occupied space in that particular bottle or the tumbler, and this as kids everybody has tried, lekin bas uska science explain karna hai. So then we devised ki hame kaise pata chalega ki bachchon ne ye kiya hai ki nahi kiya hai, to humne bola ki acha apne bachchon ke paas hoga kya ek aad mobile phone ek aad smartphone, to wo ye experiment karte karte उसको रिकॉर्ड करें, लेस देन वन मिनट की क्लिप होनी चाहिए। जिनके पास वैसा वाला फोन नहीं है वो फोटोज ले ले, और जिनके पास वो भी नहीं है वो ड्रॉ करेंगे स्टेज बाय स्टेज विद अ पेंसिल कि पहले हमने कैसा रखा था, फिर हमने उसको कितना टिल्ट किया। सो वी हैव मल्टीपल वेज इन विच द स्टूडेंट कैन एक्सप्रेस देयर लर्निंग, एंड देन वी हैव आस्क्ड द स्टूडेंट्स टू सेंड इट टू द टीचर कि हमने ये प्रैक्टिकल परफॉर्म किया, देन कम्स the session. तो ये सब हो रहा है asynchronously. तो हम इसको follow-up के तौर पे भी ले सकते हैं और हम उसको pre-session के तौर पे भी ले सकते हैं, और फिर teacher का job है critical thinking के ऐसा क्यों हुआ, तुमने कितनी degree पे रखा तब जाके वो पानी enter होना start हुआ, etc. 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 So whichever principle you are teaching, whichever concept you are teaching, then comes the critical thinking part. And then I'll tell you a very nice way in which you can do this also. But this, when to give it first and follow it up with critical thinking session, or to first demonstrate and then give it for asynchronous practice and then come back and have a discussion, you and make them think critically, logically, make them analyze. ये आपकी skill है, और सबका अपना अपना stamp होता है, सबका।
सबका अपना अपना स्टैंप होता है, मतलब एक ही एक्सपेरिमेंट को, एक ही सिम्युलेशन को हम सब भी अगर अपने अपने क्लास में करेंगे तो भी हम लोग अलग अलग तरीके से करेंगे, एंड दैट इज वॉट डिफरेंशिएट्स यू मी एंड एवरीवन. यू कैन डू इट मच बेटर देन मी. ऐसा कुछ नहीं होता कि मतलब एक का ही तरीका करेक्ट है. जिस तरह मैथ्स में हम ट्रिगोनोमेट्री सॉल्व करते हैं तो सॉल्यूशन आने के हजार तरीके होते हैं, उसी तरह से हर एक चीज को, सिमुलेशन को, एआर को, वीआर को अपनी क्लास में इंटीग्रेट के भी बहुत तरीके होते हैं. सो लेट्स नाउ, एनी क्वेश्चन स्टिल हियर, बिकॉज वी आर गोइंग टू गो टुवर्ड्स द डेमो. वी आर जस्ट मूविंग, दिस इज जस्ट वन मोर स्लाइड. सो सबसे पहले तो आप ना थिंकिंग को, बच्चों की थिंकिंग को ना प्रॉड कीजिए. अब थिंकिंग को प्रॉड, या समबडी इज अनम्यूटेड, प्लीज स्पीक अप इफ यू यू हैव क्वेश्चन और यू वांट टू शेयर एनी एक्सपीरियंस. ओके, सो थिंकिंग एक्टिविटी. यस यस, प्लीज गो अहेड. आई कांट सी हु इट इज बिकॉज़ आई एम शेयरिंग द स्क्रीन. ठीक है. हां मैम, गुड आफ्टरनून. जी जी, आई एम अजय भोई फ्रॉम छत्तीसगढ़. जी मैडम, लॉकडाउन में हमने कुछ वीडियो बनाए थे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स या फिर उसी तरह की चीजों को समझाने के लिए. जी. तो उसमें हमने कुछ एक्सपेरिमेंट करके बताए थे मैम. जी. तो अगर अपन एक्सपेरिमेंट करके अगर वीडियो बना के बच्चों को भेजें तो वो भी एक अच्छा एक इनिशिएटिंग है. जी जी है, बिल्कुल है. ये एक अच्छा इनिशिएटिव है डेफिनेटली. बस उसकी एक ही दिक्कत है. जी. एक तो सबसे पहले ये कि वो पैसिव लर्निंग होता है, जिसको कि हम उतना ये नहीं करते. पैसिव लर्निंग मतलब हम देख रहे हैं, हम समझ रहे हैं, लेकिन हम कर नहीं पाएंगे. जी, तो जी. उसको हम कहते हैं पैसिव लर्निंग. और साइंस एक्चुअली पैसिवली नहीं होता. साइंस स्किल बेस्ड सब्जेक्ट है तो उसको करना जरूरी है. अब करने के हजार तरीके. तो अगर आपके वीडियो के एंड में अगर आप ये डालते हैं, आपने वीडियो दे दिया बच्चों को, और अगर आप बच्चों से ये कहते हैं कि इसी तरह की सिमिलर एक्टिविटी अगर आप आपके घर पर करते हैं तो उसका कुछ रिकॉर्डिंग, राइटअप या फोटोग्राफ्स इस तरीके से बना करके, जिस तरह हम जर्नल लिखते हैं, तो ये फोटोग्राफ्स, वीडियोस, ऑब्जर्वेशंस, ये उनकी जर्नल है. बस हमने जर्नल को मॉडिफाई कर दिया. ठीक है, क्योंकि बिना जर्नल के साइंस नहीं हो सकती. जब तक कि बच्चे खुद ऑब्जर्व नहीं करते, खुद कंक्लूड नहीं करते, तब तक वो साइंस नहीं है. फिर वो क्राफ्ट की वीडियो देखने जैसा है, जो हम रोज इंस्टाग्राम पे देखते हैं और सोचते हैं कि हाय कितना अच्छा बनाया, लेकिन हम तो नहीं बनाते हैं वो. ठीक है. जी जी जी. तो साइंस तो मैम ऐसे ही है कि जब तक करके हम लोग ना करें, जैसे कि आप बोल रहे हैं, तो नहीं सीख सकते. खासकर जो बच्चे होते हैं 10th 12th level तक, उनको तो फिजिकली ये साइंस और लैब में ले जाना जरूरी है. आई थिंक मेरे ख्याल से 12th के ऊपर में जो होते हैं थोड़े मैच्योर बच्चे, उनको ऑनलाइन या फिर ये सारी चीजें जो है थोड़ा बहुत बताने से वो थोड़ा कैच करेंगे वो लोग. लेकिन ये 12th तक के बच्चों को तो फिजिकली ये बहुत ही मतलब जरूरी है कि अपने उसको फिजिकली लैब में ले जाए और सारी चीजों को बताए हम लोग. लेकिन अब लॉकडाउन है तो कुछ ना कुछ तो तरीका करना पड़ेगा, कुछ ऑप्शन है. हाँ, ना? और एक चीज भी मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहूंगी. ऐसा नहीं है कि लॉकडाउन कंप्लीट होने के बाद में हमें सिमुलेशंस या आईसीटी वाले एआर वीआर की चीजें यूज नहीं करनी चाहिए. उसको इनफैक्ट अलग तरीके से यूज करना चाहिए. क्योंकि ये हम क्यों यूज कर रहे हैं अभी, क्योंकि मैं केमिस्ट्री सब्जेक्ट से आती हूँ, तो मैं आपको ये बता सकती हूँ कि देखिए, जब हम टाइट्रेशन करते हैं, टाइट्रेशन जैसा सिंपल एक्सपेरिमेंट एसिड बेस का, अब मैं जिस स्टेट से आती हूँ, हमारे लैब्स में 120 बच्चे एक एक बैच में होते हैं, क्योंकि बहुत पॉपुलेटेड स्टेट है. तो 120 स्टूडेंट्स इन वन बैच, और ऐसी हमारे पास 8-8, 10-10 बैच होती है. जब मैं स्टूडेंट थी तभी भी यही किस्सा था. ठीक है. तो अब आप अज्यूम कीजिए कि अगर मैंने 5 रीडिंग भी बच्चों को लिए, करने दिए, और अगर 10-10 ml भी है, तो आप सोचिए कि कितना केमिकल्स जा रहा है उसके अंदर. ठीक है. अब उतना केमिकल्स मतलब, अब थोड़ा अगर हम वाइडर सोचते हैं, तो क्या उतने केमिकल्स या उतने बार रिपीटेड एक्सपेरिमेंट्स करने की जरूरत है स्केल के लिए? यस. लेकिन हम अगर थोड़ा और सोचें कि इकोलॉजिकली देखें, हम कितना एनवायरनमेंट पोल्यूशन कर रहे हैं, हम कितना वाटर वेस्टेज कर रहे हैं, तो क्या ऐसे हो सकता है कि हम बच्चों को सिम्युलेशन दे पहले, ताकि वो 2-3 बार उनको एंड पॉइंट का अंदाजा आए कि कौन सा शेड ऑफ पिंक चाहिए,
कितना आता है एंड देन दे कम टू द लैब, तो मुझे नहीं लगता कि 3-4 एक्सपेरिमेंट्स के बाद में हमें 5-5 रीडिंग की जरूरत है. हम उनको ये कह सकते हैं कि आपका एक पायलट रीडिंग होगा और 2 मेन रीडिंग होंगे, बाकी आप सारा सिमुलेशन पे कीजिए और ये रीडिंग मैच होने चाहिए. ये रीडिंग अगर मैच हो गए तो हमने क्या क्या हासिल कर लिया, हमने उनको AR VR से उनका कंसेप्ट क्लियर करवाया, हमने उनको प्रैक्टिकल भी दे दिया, प्लस हमने बहुत सारे केमिकल्स का खर्चा और केमिकल पोल्यूशन भी बचाया, वाटर पोल्यूशन भी, मतलब वी आर मूविंग टुवर्ड्स सेविंग द वाटर. सो इट्स नॉट कि अगर हमारा कल को एक साल बाद जब लॉकडाउन खत्म हो जाता है और बच्चे जब कॉलेज स्कूल आने लगते हैं तो हमें ICT यूज नहीं करना, ऐसा बिल्कुल नहीं है. बस उसका तरीका हमको ये करना पड़ेगा सो दैट वी रिड्यूस द कंजम्पशन ऑफ रिसोर्सेज, क्योंकि हम सब जानते हैं कि हमारे पास रिसोर्सेज की कमी होती है और जिसकी वजह से अगर ग्रांट नहीं आती तो हमारे केमिकल्स कम पड़ जाते हैं. अब फिजिक्स वाले बोलेंगे हमको ऐसी जरूरत नहीं है, जी जरूरत है. मतलब आपके इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन पे असर होता है, आपके पास उतने सारे रेजिस्टर्स नहीं होते हैं, आपके पास शायद उतने सारे लेंसेस नहीं होते हैं, लेकिन सिम्युलेशन से आप ज़्यादा वाइड अप्रोच दे सकते हैं और अपने लैब के इक्विपमेंट को फिर ज़्यादा बेटर तरीके से एक्सप्लेन करने के लिए और स्किल डेवलपमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं. सो दिस इज़ हाउ वी एक्चुअली डू दिस. फिजिक्स और केमिस्ट्री की बातें चल रही है तो मैं आपसे सिर्फ एक बात शेयर करूंगी, देन वी गो इमीडिएटली टू द डेमो, सिर्फ इसलिए क्योंकि ये क्वेश्चन उठाया है. ये तो तब की बात है जब मैं साइंस पढ़ा रही थी और तब बिल्कुल लॉकडाउन वगैरह नहीं था. मैंने बच्चों से पूछा था कि pH के जैसा एक्सपेरिमेंट, सिंपल 10th स्टैंडर्ड के बच्चे हैं, pH हर एक चीज का डिटरमाइन करना है, और मैंने उनको सिर्फ क्या किया था, pH के पेपर्स दे दिए थे और बोला था कि आपके घर में आसपास आपको जो भी मिलता है उससे आप pH फाइंड आउट कीजिए. ये वाला जो मैं अभी आपसे किस्सा शेयर कर रही हूँ वो आपको टीचर्स ऑफ इंडिया जो अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है उस पर मेरा रिसोर्स आपको मिलेगा विथ फोटोज एंड पूरा डिटेल्स. तो एक दिन, मतलब मैंने शायद से फ्राइडे को दिया था और मैंने मंडे को बच्चों से बोला था कि आप आपका सब कलेक्ट लेकर आइए कि आपने कौन सी चीजों के pH टेस्ट किए. अब बहुत सारे बच्चे, मतलब मैंने पहले ही बोल दिया था कि वो साबुन वाबुन से टेस्ट नहीं करना, जो हमेशा होता है वो टेस्ट नहीं करना, कुछ अलग अलग चीजें टेस्ट करना, ठीक है. तो एक बच्चा था जो बोला कि मैंने ना बहुत अलग चीज टेस्ट की है, लेकिन आप लोग हंसेंगे तो नहीं. मैंने बोला कुछ नहीं, कोई नहीं हंसता, साइंस में कुछ हंसना जैसा कुछ नहीं होता. डोंट फील इट बैड एंड एनीथिंग स्टूपिड, इट्स गुड इफ यू हैव ट्राइड इट समथिंग डिफरेंट. तो उस बच्चे ने क्या किया था, उस बच्चे ने सलाइवा का pH फाइंड आउट किया था एक्चुअल में, बिफोर ईटिंग एंड आफ्टर ईटिंग. एंड आई वॉज लाइक कि दिस इज हाउ यू कम अक्रॉस डेंटो वाइट, दिस इज हाउ यू कम अक्रॉस कि हाँ हमारा pH अगर ऐसा चेंज होता है तो कैविटीज कब होती हैं, कैसे होती हैं. और आप, हमारा पूरा डिस्कशन उसके ऊपर चला गया था कि यस हाउ डू वी एक्चुअली सी टू इट दैट द pH ऑफ आर माउथ डज नॉट अलाउ कैविटीज टू हैपन, ताकि आप डेंटल डीके स्टॉप कर सकें. सो जस्ट सी हाउ मच ऑफ थिंकिंग विल गो इन टू इट. बच्चों ने बहुत कुछ ट्राई किया था. एक बच्चे ने अपने पेट डॉग का सलाइवा टेस्ट किया था, इसी बच्चे ने. कुछ बच्चे थे जिन्होंने एक्चुअल में जब सब्जियां उबलती हैं या दाल उबलती है, चावल उबलता है, तो उसका जो पानी होता है उसका pH टेस्ट किया था. किसी ने चाय का pH टेस्ट किया था. एक बंदे ने 3 अलग अलग कंपनीज के दूध का pH टेस्ट किया था, काउ मिल्क, दिस मिल्क, दैट मिल्क. दिस इज व्हाट साइंस इज एक्चुअली, अदरवाइज तो हम अपने टेक्स्ट बुक में बहुत कुछ आप एक्टिविटीज दीजिए और बच्चों को प्रोत्साहित कीजिए कि वो ज्यादा ज्यादा एक्सप्लोर करें और शेयर करें. एंड कंसिडरिंग द टाइम लिमिट दैट वी आर हैविंग, we will let's go to lots of websites and apps that we have. I have tried to make a mix of free and open source softwares. Certain resources jo readily available hain, especially teachers jinhone aaj tak kabhi use nahi kiya, unke liye ye resources hain.
और जिन्होंने यूज किए हैं ओ लैब्स ऑनलाइन लैब्स, उसके अलावा भी हमारे पास इंटरनेशनल रिसोर्सेज हैं और कुछ प्रीमियम है. प्रीमियम मतलब कुछ पार्ट फ्री होता है, कुछ पार्ट प्रीमियम होता है. तो सबसे पहले मैं बहुत शॉर्ट बताऊंगी ओ लैब्स के बारे में. लेट्स गो टू ओ लैब्स. एंड मतलब ये तो मैंने इसी तरह से रैंडमली रखा हुआ नहीं था, मैंने एक्चुअली मूविंग फ्रॉम वन डोमेन टू अनदर डोमेन जाने के लिए रखा है ये. बट सिंस सम पीपल हैव ट्राइड ओ लैब्स, वी विल फर्स्ट डू ओ लैब्स. जस्ट लेट मी नो इफ यू कैन सी द स्क्रीन फॉर ओ लैब्स एंड नॉट माय प्रेजेंटेशन. Is this what you're saying? Yes. Yes. Okay. Yeah. So this is for the teachers who have never used virtual labs. This is created by Amrita University and CDAC together, and under the it's funded by the Ministry of Electronics and Information Technology. This is one of the best resources because it is mapped to the CBSE textbooks. So if I go here. Okay, I will be taking you to the physics one also, but this is something that you can do. And this is class 12. It's for every class, it is there. So just to save time, we are doing this. So you see here the theory, the procedure, the simulator, the animation. So what I have done many a times and what my pre-service teachers and my जहाँ पे मैं consultation करती हूँ उन schools में भी, मैं teachers को ये कहती हूँ कि आप ना theory उनको पहले पढ़ने दीजिए, animation आप उनको दिखा दीजिए, पहले दिखा दीजिए, उसको download करा के दिखा दीजिए या आप demonstration के time पे दिखाइए. Then you go to the simulator. Procedure की आप print out PDF भेज दीजिए बच्चों को, तो उनके पास प्रोसीजर होगा. ये सारे का एक डिस्कशन कीजिए कि ये हमें इस्तेमाल क्यों करना है, कैसे करना है. ओनली देन गिव देम द सिम्युलेटर लिंक. वंस यू गिव देम द सिम्युलेटर, देन हियर इज द सिम्युलेटर एंड यू कैन एक्चुअली चूज द टेम्परेचर, यू कैन चूज द इलेक्ट्रोड. आप कॉन्सेंट्रेशन चूज कर सकते हैं, आप इलेक्ट्रोड चूज कर सकते हैं, आप टेम्परेचर को चूज कर सकते हैं, आप कैथोड को चूज कर सकते हैं, और आप फिर ईएमएफ को मेजर कराइए, आपकी रिएक्शंस हैं यहाँ पर. तो ये सभी होने के बाद में, तो इस तरह से आप अगर लेट अस से अगर आपने कॉन्सेंट्रेशन चेंज किया एंड अगर आप आपके इलेक्ट्रोड्स को चेंज करते हैं तो आपकी रिएक्शंस चेंज होती हैं. तो बच्चों को ये बताइए कि ये यहाँ का जो ऑब्जर्वेशन है, ये ऑब्जर्वेशन को हमें बाद में क्लास में डिस्कस करना है. ओके, सो व्हाट आई हैव डन पर्सनली एंड व्हाट माय प्री सर्विस एंड माय कंसल्टिंग वाले टीचर्स क्या करते हैं, हम डिसाइड करते हैं कि वी विल गिव देम रेंजेस. क्योंकि बच्चों को अक्सर सी ये टेंडेंसी है, अगर कल को मैं भी आपको दूंगी और आप मुझको देंगे ना, तो भी मैं इसको खेल की तरह पहले लेकर 100% देखूंगी. जैसे अभी भी मैंने कॉन्सेंट्रेशन को ऐसे ही रैंडमली किया है चेंज, तो बच्चे करने ही वाले हैं. लेकिन अगर हम उनको एक स्पेसिफिक रेंज देते हैं, जैसे आप इस रेंज पे ये कॉम्बिनेशन ऑफ इलेक्ट्रोड्स लेके देखिए और क्या मेजरमेंट आता है, उसको आप नोट डाउन कीजिए. ओके, द ईएमएफ दैट यू आर मेजरिंग, सो यू मेजर इट, यू राइट इट, एंड देन यू कम टू द क्लास, देन लेट एवरीबडी शेयर व्हाट दे हैव डन. बहुत रेयर होगा ऐसा कि बच्चों ने सेम कॉम्बिनेशन, सेम टेम्परेचर, सेम कॉन्सेंट्रेशन चूज किया है, बहुत रेयर होगा. ओके, तो उसके बलबूते के ऊपर जब हम देखते हैं तो हमारे पास बहुत सारी चीजें हैं. फैक्टर्स अफेक्टिंग ईएमएफ एक्चुअली हम डिस्कस कर रहे होते हैं जब बच्चे उस ऑब्जर्वेशन के साथ क्लास में वापस आते हैं. तो आप उसके नेक्स्ट वाला एपिसोड ही बोलूंगी मैं, क्योंकि आजकल हम टेक्स्ट बुक का कंसेप्ट नहीं बोल रहे हैं, हमारे वीडियोस होते हैं. तो हम आजकल नेक्स्ट एपिसोड में ये कंसेप्ट देखेंगे कि इतनी आदत हो गई है. सो यू आर एक्चुअली डीलिंग विद द नेक्स्ट कॉन्सेप्ट ऑल्सो, एंड एट द सेम टाइम यू आर टेलिंग द स्टूडेंट्स कि आप जो कर रहे हैं आप उसको क्रिटिकली ऑब्जर्व कीजिए कि कब ये माइनस में जा रहा है, कब क्या हो रहा है, एंड शेयर इट विद अदर्स. उसी वक्त बहुत अलग अलग टाइप के ऑब्जर्वेशंस भी आएंगे कि
ये कलर जो है सोल्यूशन का, क्या वो चेंज हो रहा है? अगर कॉन्सेंट्रेशन हम चेंज करते हैं तो इसके साथ में क्या ये चेंज होता है, क्या यहाँ से कभी बबल्स दिखे हैं आपको, एटसेट्रा एटसेट्रा. सो देयर एन नंबर ऑफ क्वेश्चंस दैट यू कैन ऑलवेज हैव. तो इस तरह से अगर हम सिमुलेशन बच्चों को एसिंक्रोनसली करने देते हैं तो हमें ये पॉइंटर्स देने हैं बच्चों को कि आप ऐसा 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 नोट डाउन कीजिए, ये आपके ऑब्जर्वेशंस होंगे जिसका कंक्लूजन हम इंटरैक्टिव सेशन में लेंगे. सो बच्चे जब ये देखेंगे तो उनको ये पता होना चाहिए कि मुझे एग्जैक्टली क्या ऑब्जर्व करना है. दैट इज द मेन की ऑफ अ साइंस टीचर. यूजुअली क्या हो रहा है जो मैंने देखा है, अनफॉर्चुनेटली टीचर्स लिंक दे देते हैं बच्चों को और बोलते हैं ये सिम्यूलेशन ट्राई करो. मतलब क्या करो, खेल के आओ. तो बच्चों ने क्या सीखा इसमें, जब मैंने पूछा उनको कि ओके व्हाट डिड यू लर्न, तो दे सेड कि देयर आर मल्टीपल इलेक्ट्रोड्स, वी कैन चूज फ्रॉम द इलेक्ट्रोड, वी कैन चूज डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन एंड वी कैन सी द थिंग चेंजिंग, वी कैन सी द ईएमएफ चेंजिंग, वी कैन सी द वोल्टेज बीइंग रिकॉर्डेड, वी ऑल्सो सी द रिएक्शंस ऑन द लेफ्ट हैंड साइड. एंड आई वॉज लाइक, that is what you are telling me about the app, that is what you are telling me about the simulation, you are not telling me what is the chemistry behind it after you learned from the simulation. So now this is what happens. Teachers will need to give very clear cut instructions whenever you give a simulation ki mujhe isme karna kya hai. Acha agar maine ye nahi kiya aur maine kal ko aapki class attend kar li, तो मेरा फायदा है, मेरा नुकसान है, मेरा क्या है, मैं व्हाट एम आई गोइंग टू लूज इफ आई डोंट डू दिस सिमुलेशन. क्योंकि ऐसे बच्चे भी होने ही वाले हैं कि मुझे नहीं करना, मैं नहीं करूंगा. सो देन आई विल सिट एंड आई लिसन पैसिव, ना वीडियो की तरह चलता रहेगा, क्या फर्क पड़ता है. बट द मोमेंट द स्टूडेंट नोज कि नहीं मुझे ना ये एक्चुअल में नोट करना है, एंड देन यू कैन ऑल्सो एड कि सबसे अलग जिसका होगा ना, देखते हैं कौन सबसे ज्यादा अलग कॉम्बिनेशन लेता है और किसके ऑब्जर्वेशन एकदम हटके हैं. ट्राई टू गिव इट बिकॉज ये सारे पॉसिबिलिटीज रियल लैब में नहीं है. ओके, तो जो पॉसिबिलिटीज नहीं है उनको एक्सप्लोर करने दीजिए, क्योंकि ये एग्जैक्टली वो एज है जहाँ पे बच्चे रिबेल करना चाहते हैं कि क्या होता है करके देखते हैं टाइप में. तो उसको लेवरेज करना जरूरी है कि अच्छा क्या होता है करके देखना है ना. तो चलो देखते हैं कि अगर सपोज करो कि इसके अंदर का जो टेम्परेचर वाला पार्ट है, ओके, ये तो 30 डिग्री पे है, तो यही चीज अगर मैंने 100 डिग्री पे, जो कि हम नहीं करेंगे रियल लैब में, ओके, अगर ये अगर मैंने ऐसे किया और अगर मैंने इसका कॉन्सेंट्रेशन भी चेंज किया तो क्या होता है, कुछ हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है. ओके, और अच्छा आयरन में नहीं होता तो क्या मैग्नीशियम में होगा. सो इफ आई एंड इफ आई जस्ट कीप दिस सेम एंड माय टेम्परेचर कीप्स ऑन चेंजिंग, अच्छा तो टेम्परेचर के ऊपर से कुछ भी नहीं हो रहा. दिस इज द लर्निंग दैट द स्टूडेंट इज गेटिंग, दैट ईएमएफ डज नॉट डिपेंड ऑन द टेम्परेचर. ओके, द वोल्टेज इज नॉट डिपेंडेंट, दैट इज वॉट इज हिज लर्निंग. अदरवाइज तो कुछ फर्क नहीं है. हाँ, हम ये भी खेल सकते हैं, वो भी खेल सकते हैं. वी आर नॉट टीचिंग देम अबाउट द सिम्युलेशन, वी आर टीचिंग देम साइंस यूजिंग द सिम्युलेशन. ओके, थॉट्स बिफोर वी गो टू द नेक्स्ट. डिड आई मेक एनी सेंस? क्या आप लोगों को ऐसे लग रहा है कि हाँ ये ठीक है या कुछ? यस मैम. ओके ओके, अब मैं एक और चीज दिखाऊंगी. Is the slide visible now? Okay, okay. So this is something from Smithsonian Institute. So अब हम थोड़ा international apps पे जाते हैं और international चीजों से जितने resources हैं हमारे पास, हम थोड़ा उनको भी देख लेते हैं. Now these are again the ones that you can use exactly like you are using OLABs. ठीक है. अब इसमें हम आप डिस्कवर भी कर ही सकते हैं, बहुत सारे रिसोर्सेज हैं. मतलब मैं बताऊं आपको, ये जब मैंने फर्स्ट टाइम देखा था तो मैंने पूरा दिन यही सिर्फ किया था और दूसरा कुछ किया ही नहीं था, क्योंकि इसके अंदर इतनी सारी चीजें हैं ना करने के लिए, ढूंढने के लिए इतने रिसोर्सेज हैं जो हम यूज कर सकते हैं. सो दिस इज लाइक वन वेरी वेरी गुड ऐप और रादर वन वेरी एक्सीलेंट वेबसाइट दैट इज देयर. दिस इज द स्मिथसोनियन इंस्टीट्यूट की लैब है.
हम क्या करते हैं बाद में, वंस वी डिस्कस ऑल दिस आई विल शेयर ऑल द लिंक्स और मे बी आई विल शेयर द प्रेजेंटेशन इटसेल्फ. ऑफ कोर्स इट विल बी देयर ऑन माय वेबसाइट बट बिफोर इवन यू गो देयर यू कैन टेक दिस. अब देखिए अगर यहाँ पे हम देखते हैं ना तो लर्निंग लैब में क्या क्या चीजें हैं, एडुकेटर्स के लिए भी है, म्यूजियम एडुकेटर्स के लिए भी है. नाउ व्हाई एम आई सो वेरी फॉन्ड ऑफ म्यूजियम लर्निंग इज बिकॉज ऑफ कोर्स मैं थोड़ा इंटरडिसिप्लिनरी ज्यादा काम करती हूँ, तो मैं साइंस या रादर हिस्ट्री ऑफ साइंस पे भी बहुत काम करती हूँ. तो साइंस म्यूजियम्स का हम कितना ब्यूटिफुली इस्तेमाल कर सकते हैं साइंस लर्निंग में. ओके, दैट इज nowadays becoming my super speciality. ऐसा मैं अपने आप को कहती हूँ और अपनी पीठ खुद थपथपाती हूँ कि हाँ ये this is something good that we are doing. It is because जैसे like I come from Mumbai, so which has got the National Science Center, the Nehru Science Center. There is one excellent science center at Goa, Donapaula के exactly सामने है, शायद नहीं मीरामार बीच के सामने है. It's a beautiful center there. Probably they have their virtual labs as well. Nehru Science Center, Mumbai has got their own entire virtual tour. And there is one more center at Ahmedabad, which is Vikram Sarabhai Community Center. Nehru Science Center, Mumbai and Vikram Sarabhai Center ne kya kiya hai? During the pandemic, they came to know that haan, ye sab hume thoda next level pe jana padega. सो आफ्टर द फर्स्ट अनलॉक एंड थोड़ा जब हम सब संभल गए कि हाँ, पहले तो याद है जब 2020 में ये सब अनलॉक हुआ था, लाइक मार्च 2020, हम तो कोई पार्सल भी नहीं छूते थे, राइट? मतलब नहीं चाहिए टाइप्स में. कब तक था, शायद से 2020 के एंड तक हमारी मोस्टली सबकी हालत वैसी ही थी. आफ्टर दैट जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा पता चलने लग गया, वी बिकेम अवेयर कि अच्छा उससे कुछ नहीं है, बट वी नीड टू लाइक वॉश एंड सैनिटाइज. दीज टू सेंटर्स हैव डेवलप्ड किट्स. ओके, एंड नॉट ओनली किट्स, दे ऑल्सो हैव देयर प्रोग्राम्स. आप किट्स को ऑर्डर कर लीजिए और उनके खुद के ना 1 week के वर्कशॉप होते हैं, 10 days के वर्कशॉप होते हैं फॉर एडुकेटर्स एंड फॉर स्टूडेंट्स. एंड स्टूडेंट्स वर्कशॉप्स इतने बेहतरीन तरीकों से उन्होंने फर्स्ट टाइम किए थे, दैट वॉज दे सेंट आउट द किट्स. जब सबसे फर्स्ट वर्कशॉप लिया था तो सेंट आउट भी नहीं किए थे उन्होंने, पेपर के किट्स और पेपर के डू इट योरसेल्फ वाले ये किए थे जो उन्होंने ईमेल किए थे. मुझे क्यों पता है, क्योंकि मैंने पार्टिसिपेंट की तरह ज्वाइन किया था सीखने के लिए कि कर क्या रहे हैं एग्जैक्टली और बच्चों के रिएक्शन क्या है. दे हैड सेंट अस डिफरेंट टेम्पलेट्स, ओके, ऑफ विच कुड बी ड्रॉन ऑन अ पेपर, और उसको लेके उन्होंने ओरिगामी के क्राफ्ट के तरीकों से यूज करके, उसको यूज करके हम फिजिक्स का न्यूटन्स थर्ड लॉ सीख रहे हैं, हम इनर्शिया सीख रहे हैं, हम लाइक रेजिस्टेंस सीख रहे हैं, हम फोर्स, लोड, आर्म, सब कुछ सीख रहे हैं. And I was तो just like I had joined with a different objective, right? तो मेरा तो ध्यान बाद में इसी पे होता था कि बच्चे कैसे इसके पे interact कर रहे हैं. And they always used to give out certain things कि you know मतलब आप इस तरह से इसको कीजिए फिर session में आइए. And exactly the same thing I realized that even I had done when I conducted fun chemistry. So अगर आप मेरी वेबसाइट पर जाएंगे तो बहुत सारे क्रॉसवर्ड्स और बिंगो, केमिस्ट्री बिंगो है, एंड देर आर क्वाइट अ फ्यू पार्टिसिपेंट्स हियर हुज चिल्ड्रन हैड जॉइंड माय वर्कशॉप्स. सो एंड द लास्ट पार्ट ऑफ दैट वर्कशॉप वाज व्हाट आई डिड, वो मतलब बहुत अजीब सा वर्कशॉप था. अजीब सा इसलिए क्योंकि डिफिकल्ट था कंडक्ट करने के लिए, वो आइडिया डिफिकल्ट थी इसके लिए, वो चैलेंज के तौर पे मैंने एक्सेप्ट किया था उसको. सो दैट इज वन ऑफ द बेस्ट प्रैक्टिस दैट आई विल शेयर विद यू. इट वाज अप टिल द एज ऑफ 12 दैट आई वाज सपोज्ड टू टीच देम एवरीथिंग अबाउट पीरियोडिक टेबल. अभी 8 टू 12 की एज ग्रुप में कुछ भी नहीं पता होता, ओके, सिर्फ मेटल नॉन मेटल सुन के पता होता है, पीरियोडिक टेबल पता नहीं होता. और जब ये थॉट आया था तो वी वर लाइक कि यस ये करना चाहिए क्योंकि ये बहुत चैलेंजिंग है. So we did this for a trust in Mumbai and the kids enjoyed it because humne pura game based kiya tha usko. Last mein what's the assessment or rather what was the assignment? Humko kaise pata chala ki bachon ne ye kiya hai, ya bachon ko metals non metals pata chale hain ki kya hote hain ya unke properties kya hote hain.
हमने क्या क्या गेम्स खेले थे, पीरियोडिक टेबल की संकन शिप, मतलब मैं तुम्हारी शिप को सिंक करूं, तुम मेरी शिप को सिंक करो, एक्चुअल में ऑनलाइन खेला था हमने जूम पर। और लास्ट में हमने ये दिया था उनको कि आप ना आपका सुपर हीरो डेवलप कीजिए। ओके, सुपर हीरो एक एलिमेंट को ध्यान में रखे, वो एलिमेंट के कौन से प्रॉपर्टीज आपके सुपर हीरो में होने चाहिए, आपको वैसा ड्रॉ करना है, वैसा लिखना है और सबमिट करना है। एंड फंटेस्टिक मतलब सबमिशंस आए हैं। दैट कोर्स बिकेम सच अ सुपर हिट दैट आफ्टर 3 runs ऑफ इट, 3 run किए हमने उसके, फिर मैंने बोला अब बहुत हो गया, मैं थक जाती हूँ वो कोर्स कंडक्ट करा के, बिकॉज 8 to 12 दैट एज ग्रुप is like very energetic and like उनको 2 घंटे तक, 5 दिन 2 घंटे तक स्क्रीन के सामने सिर्फ बिठा के नहीं रखना है, उनको ऑल अराउंड द होम, उनको मतलब एक्टिविटीज के थ्रू, like I'll tell you one simple activity, do it yourself activity की हम बात कर रहे हैं तब, aluminium। सो अल्यूमिनियम अपने घर में कहाँ पर है, हम टेक्स्ट बुक्स में तो क्या वेसल्स ये वो बहुत कुछ, हमने बोला कि नहीं हम आपको 3 मिनट का टाइम देते हैं, आप 5 आर्टिकल अपने घर में से लेकर आइए जिसमें अल्यूमिनियम होगा, ओके ऑन द स्पॉट। अब बच्चों ने क्या क्या लाया, स्टेपलर पिंस, स्टेपलर, लेकिन सभी बच्चों ने कॉमनली एक ही चीज लाई, क्रोसिन या डोलो की स्ट्रिप जिसके पीछे होता है अल्यूमिनियम। एंड दैट वॉज लाइक यस This is, और सभी बच्चों ने लाई, मतलब ऐसा भी नहीं है कि उनको पेरेंट्स ने हेल्प किया होगा या ऐसा कुछ, हमने बहुत सारी चीजें सोच के रखी थी कि ये आएगा ये आएगा ये आएगा, बट दिस वॉज वेरी कॉमन बिकॉज द टाइम दैट वी हैड गिवन देम वॉज वेरी लेस, सो दे गॉट बॉटल्स, दे गॉट वो टी लाइट्स जो होते हैं कैंडल्स के, वो सब लेकर आए, कोई कॉइन्स लेकर आया, बट एवरीबडी, सो इट वॉज लाइक कि इट वॉज हिटिंग टू अस कि सबके घर में इतना हैंडी है ना डोलो या क्रोसिन कि मतलब टाइम देखो क्या आ गया है। हमने सोचा था कि बच्चे कैडबरीज के रैपर्स लेकर आएंगे, टॉफीज के रैपर्स लेकर आएंगे, बट किड्स ऑफ एज 8 to 12 आर ब्रिंगिंग अस डोलो टू शो दैट दिस इज एल्यूमिनियम। आई मीन इट हिट्स, बट या दैट इज हाउ यू लर्न साइंस ऑल्सो एट द सेम टाइम। So please use this type of resources that are available here. I'll just take you to one of it. Maybe. Yeah, so this is something that is there. And the best part of this website is you can create an account, of course. But not only that, you can see the tips that are there. You see this adaptive collections. This is like... superb resources for adaptive collection. Adaptive collection के अंदर आपको इतने resources मिल जाएंगे जो आपके slow learners, आपके kinesthetic learners, आपके visual learners, सबके लिए आप adapt कर करके आप resources दे सकते हैं और आपके lesson plans में आप उनको include कर सकते हैं. So definitely this is like a must try. Now people for physics, I have this. This is one of my favorite like resource, what we can say. This is also based on social media. So inka ek bahut acha presence hai social media ke upar, jis par inhone so kyun social media ke upar, so that jo 11th 12th ke bacche hain unke liye ye bahut aasan ho jata hai ki aap social media ke upar se bhi aap physics seekh rahe hain. Inka bahut acha इंस्टा हैंडल है, इनका सबसे अच्छा ट्विटर है, ओके इनका ट्विटर सीरियसली बहुत अच्छा है क्योंकि बहुत ज़्यादा इंटरैक्टिव है. और इसमें ना एक चीज़ है, अगर आप देखें तो लाइक क्वेश्चन बैंक है, टीचर टूल किट्स हैं, लैब है, देर इज समथिंग मोर विच इज मतलब एक तो ये लोग रोज का रोज कुछ ना कुछ चेंज करते रहते हैं, बट यस. So if you see this, physics simulations, physics video tutorials, I'm not going to see any tutorials as such. Now these are interactives, okay? Agar aap ye dekho to usme har ek topic wise bhi interactives hain. And let me just check if this is there. Agar isme nahi hoga to hum ek dusre is pe ja ke dekhenge.
सो यू कैन सी इन्होंने कंसेप्ट बिल्डर्स को भी अरेंज किया है इसके साथ में. आप कंसेप्ट्स को भी बिल्ड कर रहे हैं और आप सिमुलेशन भी दे रहे हैं. ये ऐसे कुछ मतलब सिमुलेशंस हैं जो हमारे ओलैप से काफी डिफरेंट हैं. और ये अपने कंसेप्ट बिल्डर्स हैं जिसके साथ में ये क्वेश्चन सिर्फ टीचर्स ओनली के लिए है. तो जब आप लॉग इन करेंगे तो आपको उसका एक्सेस मिलेगा क्वेश्चंस के लिए. एंड देन यू कैन डेफिनेटली यूज ऑल ऑफ दिस. एंड यू कैन सी हियर द क्वेश्चंस आर देयर बिकॉज आई हैव नॉट लॉग्ड इन येट. बट यस प्लीज फील फ्री टू डू दिस एंड डाउनलोड इट. If there is enough time, I will show you only one which is there. सबको GIFs पता है ना, जो हम GIF हम अपने social media में, हम अपने WhatsApp में अपने expressions दिखाने के लिए use करते हैं. लेकिन इन्होंने GIFs को use करके science के principles explain किए. Now this is something which is मतलब ये आज के बच्चे यही भाषा बोलते हैं, हम भी यही भाषा बोलते हैं. कौन सुनने वाला है वो पूरा लेक्चर, यू नो 15 मिनट भी बहुत ज्यादा होते हैं. अगर मुझे ये दिखाना है कि अगर मैं एक हाथी और एक फेदर, यू नो इफ इट कम्स डाउन देन हु इज गोइंग टू कम डाउन फर्स्ट एंड हाउ द एयर रेजिस्टेंस एक्चुअली इज ऑपरेटिंग एट डिफरेंट लेवल्स बिकॉज ऑफ विच द फेदर एंड द एलिफेंट डोंट लैंड एट द सेम टाइम, दो दे आर सपोज टू लैंड एट द सेम टाइम बिकॉज इट्स इररिस्पेक्टिव ऑफ द मास. So, but then why doesn't it happen? And to explain that with help of GIFs, you cannot have anything better than that. So, I'll give you the links also afterwards. And if possible, I'll send you those links to maybe Monica ma'am so that she can circulate it over WhatsApp. Because then, wo GIF usme dekhne mein bhi bahut maza hai. Aap aapke WhatsApp se dekh sakte hain. Then I would like to show you. Let's see. This is something for the people from chemistry who are talking about ionic bond. Unko dekhna hai. Excuse me, ma'am. Yes. There is a message also, and I was also about to tell the same thing, remind the same thing that we are left with only 10 minutes. If there is one question also, and we will have a question answer session as well. Yes. So one of the question is somebody is asking you to share your web URL. हाँ, that I will share. Newspaper को भी छोड़ दिए थे. When you were talking about that in 2020 we left using taking up parts. Something newspaper भी छोड़ दिया था, exactly. और उसी की वजह से मैंने बोला तो कोई newspaper के कट करके वो electrostatic का experiment नहीं करोगे आप. So yes, हमने सब कुछ छोड़ दिया था तब. Yes. So yeah. Is anyone having any question? Yeah, please put the questions in the chat or unmute so that we can do more things. So, ma'am, anything specific for electronics? Yeah, in the OLABs it is there. In the Smithsonian lab also it is there. In the physics thing that I showed you just now, right? This one? In this you have all for electronics and for everything you have. All the topics are there, sir. You'll just have to explore it. The physics classroom part, you'll have to explore it. Madam, what's the correct? Can you show the name of the spelling? I'll give you the link, sir. Yeah, thank you. I'll just copy paste all the links in the chat. So this one is one. No, you don't need any permission for use in these websites. You'll just probably have to log in as teachers. And after, during the pandemic, all these websites, they have become free to use websites. I'm only giving you only that what is free to use. It will not require permission. But yes, you will have to you'll have to register, that is for sure. Register as a teacher agar aap karenge to definitely better hoga.
share it in the WhatsApp group. Yes, you can actually like in links को आप copy paste कर लीजिए एक sticky note पर ताकि आप बाद में browser में copy paste करके आप एक मतलब ये कर सकते हैं. And of course, yes, you can definitely. I mean, I will be passing it to Monica ma'am also, so that she can pass it on to you. Okay. So this is like how we have the ions kaise ban rahe hain, ionic bonds kaise ban rahe hain, and so on. Sometimes the network takes a while to load the simulations. Simulations ki problems sirf ye hai. So now you see there are 27 steps that you will need to follow, that a student needs to follow. And there is the button there, and actually allow the students to do this. ये मैंने बहुत खेला है, इसके लिए मैं आपको बता रही हूँ कि ये बच्चे भी बहुत enjoy करेंगे कि drag one of them closer to each other and see what happens. Okay, now as teachers, we have to make a change in ourselves. जब हम ये demo करें, तो हम ये नहीं बताएंगे कि देखो देखो कैसे ये negative नजदीक आता है, तो कैसे वो repel होता है. No. Tell them to observe what is happening. As teachers, we will actually, मतलब मैं ये मेरे consulting वाले teachers को मैं हमेशा बोलती हूँ. As science teachers doing online things, please learn to keep your mouth shut and ask the students to observe. Please don't explain. So, like they'll have to actually write. मतलब मैंने जब ये सिखाया था या मतलब try out किया था, सिखाया नहीं था, try out किया था बच्चों के साथ में. So I ask them कि अगर मैं इसको ऐसे से लेके जाती हूँ तो मतलब where does that ball move? Where does the sphere move? क्या अगर मैं उसको नीचे से लेके जाती हूँ तो वो उस box से left में जा रहा है, right में जा रहा है, कहाँ जाता है? आप उसको भी notice कीजिए, क्यों ऐसी movement हो रही है? So if I'm bringing it here and if I'm bringing it here, why doesn't it go down? Why does it like उधर ही चिपक के सिर्फ left में क्यों जा रहा है? And then like all notorious students, I am also a very notorious student myself. तो मैंने क्या किया, मैंने ऐसे कर दिया. अब देखो क्या ये बाहर जाता है और कब जाता है. ओके, सो व्हाई डज इट लाइक यहाँ पे क्या हो रहा होगा, ये मर्ज तो नहीं हो रहे, तो व्हेन इज इट पुशिंग. ये मर्ज इतना तो हो रहा है, लेकिन अगर हम ऐसे देखेंगे इसको तो तब वो मर्ज नहीं होता. ओके, लेकिन एकदम ही हम लेके आते हैं तो वो बाहर जाके दोबारा से टोटली ऑपोजिट में आता है. सो देन दिस इज वेयर वी हैव द क्रिटिकल क्वेश्चंस दैट आर कमिंग अप. And then, you know, like one is positive, one is negative, and all of it. So again, all critical questions should come up. Let them, these are demonstration type of things, and then we can give them for their own self-paced practice. I'll just tell you one more thing, especially for the physics and chemistry both. There is something called as a, how do you increase critical thinking? So ye maine kahan se liya, wo bhi main batati hu. Ye idea hai. रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री का जो वेबसाइट है उसके ऊपर एक बेहतरीन मुझे रिसोर्स मिला. वो ये है कि देर आर हेक्सागॉन्स और हेक्सागॉन्स हैं और एक चार्ट की तरह बनाया है. जैसे एक सेंट्रल पार्ट है जहाँ पे हम मतलब उस एक्सपेरिमेंट को लिखते हैं कि हमने क्या एक्सपेरिमेंट के लिए ये यूज किया है, और हर एक जगह पे हेक्सागॉन्स रखे हैं. आप कोई दूसरा शेप रख सकते हैं क्योंकि वो केमिस्ट्री का है, तो ऑब्वियसली बेंजीन हेक्सागॉन, तो उन्होंने हेक्सागॉन दिया है. आप क्या बताते हैं बच्चों को कि हर एक हेक्सागॉन में आपको अलग अलग चीजें लिखनी है. क्या लिखनी है? एक में आपको ऑब्जर्वेशन लिखना है, दूसरे में आपको कंक्लूड करना है. इन्फरेंस हम क्लास में ड्रॉ करेंगे, लेकिन उसके साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है आर. आर इज रिस्क. तो आप जब सिम्युलेशन कर रहे हो तो आप कुछ भी करते हो. जैसे मैं हमने थोड़ी देर पहले किया था ना, 1000 डिग्रीज पे भी अगर हमने रिएक्शन कर लिया, अगर हमने किसी फिजिक्स के एक्सपेरिमेंट को जैसे न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग होता है या ऐसे जहाँ पे हमको हीट करना पड़ता है, या हमने अगर कुछ बहुत अजीब टाइप के रेजिस्टर्स लगा दिए जिससे कि सर्किट ब्लो अप हो गया. ओके, अगर ऐसा लगा दिया तो क्या होगा? तो रिस्क फैक्टर क्या आता है जो हम सिम्युलेशन में तो कर रहे के देख रहे हैं, लेकिन रियल में क्या होगा? सो दैट्स हाउ यू आर एक्चुअली, हम ब्रिज करने की कोशिश कर रहे हैं वो गैप कि शायद एक साल के बाद में जब बच्चे
कॉलेज में स्कूल में वापस आएंगे तो जस्ट थिंक दिस इज हैपनिंग ऑलरेडी इन इन द यूके बिकॉज देयर द स्कूल्स हैव रीओपन्ड और उनके अब पता है किस टाइप के ओरिएंटेशन चल रहे हैं. उनके ओरिएंटेशन ये चल रहे हैं हाउ टू ब्रिंग बैक द स्टूडेंट्स टू लैब क्योंकि उनके लिए अब टेस्ट ट्यूब है. अब उनके लिए बैटरी एक्चुअल बैटरी है उनको हैंडल करने और उनको मतलब हाथ लगाने के लिए भी उनको डर लगता है कि इसको कैसे हाथ लगाएं. सो हाउ डू यू ब्रिंग दैट बैक. सो दैट इज देयर. या आई सी द टाइम आई हैव ओनली 3 मिनट्स लेफ्ट. Yes, in fact, I was thinking that I should stop recording because maybe when we will go back to the main meeting. Yeah, just last 1 minute, give keep the recording for like last 1 minute when I show this. Now, this is going to be used by physics people more. This is the Stellarium web app. There is a chapter and modules called space and other things. This is actually the live thing. Aap yahan par aapka सिटी चूज कर सकते हैं जिससे कि आपको आज का आपका नाइट स्काई दिखेगा. एंड वंस यू हैव दैट नाइट स्काई आई एम लाइक व्हाट हैपेंस हियर इज यू चूज इट एंड यू विल हैव द इंफॉर्मेशन हियर. बिकॉज ऑफ दिस जूम आई एम नॉट एबल टू एक्चुअली सी. इसके नीचे एक पट्टी है वो जो जिसकी वजह से so you can see the constellations that are there aur aap sare constellations students ko bata sakte hain ki ye this is how you can actually matlab you can teach your space science chapters. I have two video blogs on YouTube which I did for theater professionals. I'll be sharing those links also. I had used this to explain certain stories and ओरायन को हम कैसे लोकेट कर सकते हैं, नॉर्थ पोल को किस तरह से लोकेट कर सकते हैं. दीज आर वेरी इंटरेस्टिंग पार्ट्स ऑफ फिजिक्स. आई नॉट वेरी श्योर विच क्लास इट इज. आइदर स्कूल लेवल में तो है ही है. आई थिंक इट्स इन 11th स्टैंडर्ड प्रोबेबली. बट दिस हेल्प्स द स्टूडेंट्स टू नो मच मोर अबाउट एस्ट्रोफिजिक्स एंड मोस्टली द स्टूडेंट्स आर डेफिनेटली इंटरेस्टेड इन दिस. So now I think Nidhi, you can stop the recording now and we can take up questions. Okay. Okay. So is anyone having any question? Is anyone having any question? Please ask. Can we see what is there in the chat? My favorite app. Yes. Flowcharts. Flowcharts, you want to know how to create flowcharts or? I think it's 3:25. We should leave the room and we should join in the main meeting because they specially said we should go back. Yes. So all of you, please click on leave room. That icon is at the bottom of the screen. You will find that it is leave room. But don't click on leave meeting. Click on leave room so that you can join in the main meeting. All of you. Yes, there is only leave breakout room. There is no leave. There is no other option. Okay. No. Then it's great. Okay, then we will meet all of you in the main meeting. Kindly join the main meeting. Thank you so much, ma'am. It was actually wonderful to have a. I hope that people got what they wanted to get. Yes. Thank you, ma'am. It was wonderfully explained. We hope that everyone has understood and would definitely going will definitely use this in the actual classroom sessions. So let's meet in the main meeting. Thank you so much. Thank you so much, ma'am. No, that icon just disappears. That icon has disappeared.